यार दानिश मैं बहुत उदास हूँ कुछ दिनों से। हाँ यार, उदास तो तू रह रिया, और तू आजकल काम पे भी नहीं जा रिया। अरे काम पे तो मैं यूँ ना जा रही, मेरे मालिक ने मुझ पर मोबाइल चोरी का इल्जाम लगा दिया यार। अरे ऐसे कैसे लगा देंगे, झाड़ दे देता अपना। अरे तो मैंने झाड़ा दे दिया सारी जेबों का अपनी, कुछ भी न मिला। तो साले के मारा ना घूसा तूने। यार मार तो देता मैं, पर उसने जब मेरे मोजे का झाड़ा लिया तो मिल गया। अब यार मुझे क्या पता थी वो मोजे में भी चेक कर लेंगी। हाँ चल, इसमें तेरी गलती थोड़ी ना, तुझे क्या पता थी।